और ये जो स्विंग आर्म बेरिंग है ये फिक्स हो गया, जो थोड़ा सा हिट कर रहा था टायर को, वो फिक्स हो गया। मैग्नेशियम हैंड्स एग्जॉस्ट, ये उसका पाइप, ऑक्सी केबल्स 2 नए डाले हैं इसमें मैंने। जो एक एग्जॉस्ट था मेरा, उसका ये जो ब्रीदर एग्जिट वाला है, तो थोड़ा सा ये पाइप बाहर आ गया था, उसको फिक्स करना है। तो फिक्स ऑलरेडी हो चुका है, इट विल लुक गुड। बाकी आगे तो कुछ काम नहीं है, बस पीछे का कुछ काम है, वो फिक्स हो रहा है।